एक घने जंगल में एक ऊंचे आम के दरख्त पर एक कौवा अपने छोटे से बेटे चीकू के साथ घोंसले में रहता था। एक दिन चीकू की माँ ने प्यार से कहा, बेटा, मैं खाना ढूंढने जा रही हूं। तुम मुझसे वादा करो कि घोंसले से बाहर नहीं निकलोगे और उड़ने की कोशिश भी नहीं करोगे। चीकू ने फौरन वादा कर लिया। माँ के जाते ही चीकू इधर-उधर देखने लगा। अचानक उसकी नज़र घोंसले के पास पड़े एक सब्ज पत्ते पर ठहर गई, जिस पर पानी का एक नन्हा सा कतरा चमक रहा था। जब उसने उस कतरे में झांका तो उसे अपना अक्स नजर आया। वो चौंक गया। मैं कितना काला हूं, कोई मेरी तारीफ क्यों करेगा? बाकी परिंदे कितने रंगीन होते हैं और मैं बस सादा और काला। वो कुछ देर उदास रहा, फिर बोला, कोई बात नहीं, मैं खुद को खूबसूरत बनाने का कोई ना कोई तरीका जरूर ढूंढ लूंगा। इतने में उसकी मुलाकात एक रंग बरंगे तोते से हुई। चीकू ने हैरत से कहा, वाह, तुम कितने खूबसूरत हो, तुम्हारे पर कितने चमकदार हैं, काश मैं भी तुम्हारी तरह होता। तोता मुस्कुराया और बोला, खूबसूरती सब कुछ नहीं होती, मेरी यही खूबसूरती मुझे मुश्किल में डाल देती है। शिकारी मुझे दूर से देख लेते हैं और आसानी से पकड़ने की कोशिश करते हैं। अगर तुम सच्ची खूबसूरती देखना चाहते हो तो झील के किनारे जाकर हंस को देखो। चीकू उड़ता हुआ झील के पास पहुंचा। वहां उसने एक सफेद हंस को पानी में तैरते देखा। वो बहुत खूबसूरत थी, जैसे किसी मलिका का रूप हो। उसके इर्द गिर्द फूल खिले थे और मंजर निहायत दिलकश था। चीकू बोला, आप तो किसी मलिका जैसी लगती हैं, काश मैं भी आप जैसा खूबसूरत होता। हंस ने नरमी से कहा, खूबसूरती हमेशा आसानी नहीं लाती। मेरी वजह से लोग मुझे पकड़ने की कोशिश करते हैं, इसलिए मैं अक्सर छुप कर रहती हूं। अल्लाह ने तुम्हें जैसा बनाया है वही तुम्हारी असल खूबसूरती है। चीकू सोचता हुआ आगे बढ़ा तो उसने एक मोर को देखा जो अपने रंग बरंगे पर फैलाकर नाच रहा था। चीकू हैरान रह गया। आप तो सबसे ज्यादा खूबसूरत हैं, मेरे पास तो कोई रंग ही नहीं। मोर ने आह भरी, मेरे यही रंग मुझे मुसीबत में डाल देते हैं। शिकारी मुझे दूर से देख लेते हैं। इतने में वाकई एक शिकारी नमूदार हो गया। उसने मोर पर निशाना लिया। मोर फौरन झाड़ियों में छुप गया। चीकू ने जोर जोर से कां कां करके शिकारी की तवज्जो भटकाई और उसके सर पर झपट पड़ा। शिकारी घबराकर पीछे हटा और एक गड्ढे में गिर गया। उसकी कमान टूट गई और वो डर कर जंगल से भाग गया। मोर ने सुकून का सांस लिया और चीकू से कहा, देखा, खूबसूरती के साथ खतरे भी आते हैं। तुम आज़ाद हो, तुम्हें कोई तुम्हारे रंग की वजह से निशाना नहीं बनाता। यही तुम्हारी ताकत है। चीकू खुशी खुशी अपने घोंसले में वापस आया तो उसकी माँ बेचैनी से उसका इंतजार कर रही थी। कहाँ चले गए थे? मैं बहुत फिक्रमंद थी। उसने चीकू